औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है सैयद अदनान अली बुखारी और आप देख रहे हैं यूनिक पर इन्फो। सबसे पहले तो जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। आज टॉपिक ये है जी कि सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है लाहौर में, बल्कि पूरे पंजाब में सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है। सर्दी के हवाले से आज वीडियो बना रहे हैं कि परिंदों को क्या खिलाना है आपने, उनकी डाइट क्या करनी है, उनकी सर्दी से हिफाजत कैसे करनी है, ये आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले तो आप ऐसा करें कि जिनका शेड ओपन है ना, उन्होंने ऐसे करना है कि शेड को बड़ी अच्छे तरीके से कवर कर लेना है। प्लास्टिक का शॉपर लगाएं। जिनके पास पिंजरा खाली पिंजरे में परिंदे रखे हुए हैं, शेड नहीं भी है, तो पिंजरे को चारों तरफ से प्लास्टिक का शॉपर लगा के कवर करें। उसके अंदर पॉसिबल हो सके तो एक बल्ब लगाएं, एनर्जी सेवर लगाएं। एलईडी बल्ब आपने नहीं लगाना, एलईडी बल्ब की हीट नहीं होती, एनर्जी सेवर की हीट होती है और बल्ब की हीट होती है, ये आपने लगाना है। दूसरा आपने क्या करना है कि उसकी डाइट ऐसी सेट करनी है कि उसमें आपको परेशानी ना हो, पर परिंदों को सर्दी ना लगे। सर्दियों में सबसे पहले आपने उनकी डाइट में ऐड करना है वो अलसी ऐड करनी है। ये मैं साथ ही डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ें भी लिख दूंगा और स्क्रीन पे भी आपके साथ उसकी पिक्चर भी शो करूंगा अलसी की, और वैसे भी लिख दूंगा साथ। सबसे पहले आपने इसको देसी कंगनी, गोल कंगनी, लाल कंगनी डालनी है, अलसी डालनी है। अलसी के साथ थोड़ा सा बाजरा आपने ऐड करना है। बाजरे के साथ साथ आपने सनफ्लावर के बीज ऐड करने हैं, क्योंकि ये बहुत गर्म होते हैं। बाजरा बहुत गर्म होता है, सनफ्लावर के बीज बहुत गर्म होते हैं, ये अलसी बहुत गर्म होती है। अगर थोड़ा सा अगर आप इसमें आप तिल ऐड कर लेना, तिल भी बहुत ही फायदेमंद है। और इसके साथ आपने क्या करना है कि जो आपके ब्रीडर पेयर है उसके लिए आपने जैतून का तेल आपने एक ढक्कन लेना है। अंडे को और ब्रेड को क्रश करके उसका सॉफ्ट फूड बनाना है। उसके अंदर एक ढक्कन आपने ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल डाल के हफ्ते में 2 बार इनको खिलाएं। एक बार दिन में बिठा ले। परिंदा कभी भी सर्दी से नहीं मरता। परिंदा जब भी आपका एक्सपायर्ड होगा वो ठंडी हवाओं से एक्सपायर्ड होगा। मैं आपको बताऊं कि मैंने इतनी सर्दी में फिंच की ब्रीड करवाई है, हालांकि उसका सीजन नहीं है। सीजन उसका गर्मियों में फिंच का सीजन होता है ब्रीड का, लेकिन इतनी सर्दी में वो ब्रीड भी कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चे भी उसके माशाल्लाह सेल्फ हो गए हैं, कुछ बाहर आ गए हैं। अभी माशाल्लाह उसने दोबारा लेने की तैयारी भी कर ली है। बताने का मकसद ये है कि परिंदा कभी भी सर्दी से नहीं मरता। परिंदे को जब भी सर्द हवाएं उसको लगती हैं वो फिर बीमार होता है और वो परिंदा एक्सपायर्ड होगा, वरना कभी भी इंशाल्लाह आपका परिंदा एक्सपायर्ड नहीं होगा। दोबारा फिर रिपीट कर दूं, सनफ्लावर लाजमी देने हैं, सनफ्लावर के साथ अलसी लाजमी देनी है, तिल देने हैं और सॉफ्ट फूड में एग देना है। और हफ्ते में एक बार लूसन लाजमी दें, ग्रीन फूड का ना। लूसन की तासीर गर्म होती है और ये इसके अंदर मिनरल्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं और ये परिंदों को सर्दी से हिफाजत भी करता है। लूसन जब भी देना, आपने रात को कभी नहीं देना। लूसन डालने का टाइम जो है वो सुबह 12 बजे से लेकर 3 बजे के अंदर अंदर आपने लूसन डालना है। तो जितना वो खा ले ठीक है, बाकी आपने निकाल लेना है। ये बात हो गई। दूसरा, अगर आप उनको हीट प्रोवाइड करें ना, अगर तो आप बल्ब अफोर्ड कर सकते हैं ठीक है, नहीं तो अगर आप ये चीज़ें नहीं अफोर्ड करते, आपका शेड बड़ा है, तो जापानी हीटर आते हैं जो एलपीजी पे भी चलते हैं, गैस पे भी चलते हैं, लो प्रेशर पे भी चलते हैं। वो हीटर बेस्ट है, वो ह्यूमिडिटी भी उससे नहीं बढ़ती, वो ह्यूमिडिटी को भी साथ कंट्रोल करते हैं और हीट भी प्रोवाइड करते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे उसको शेयर करें। हमारे कोई सवालात हो सर्दी के हवाले से या मौसम के हवाले से या डाइट के हवाले से, तो उसके बारे में आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगेगी। अस्सलाम वालेकुम।